जय श्री राम दोस्तों, मैं हनुमानगढ़ी से हूँ। आज आपको ले चलूंगा अयोध्या की भक्ति यात्रा पर। ये रहा पावन सरयू घाट। दोस्तों, ये देखिए सरयू नदी का पावन दृश्य। सुबह सुबह सरयू में डुबकी लगाना जहाँ, बस यही है असली अयोध्या की शुरुआत। दोस्तों, अब चलते हैं राम मंदिर की तरफ। रामलला के दर्शन से मन को जो शांति मिली, बस वही अयोध्या का सार है। अगर आपको मेरी अयोध्या यात्रा पसंद आई हो तो फिर मिलेंगे। और हाँ, जय श्री राम।